हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। तो देख रहे हो ना आप, यहाँ पे जो है मेरी पैकिंग आ चुकी है। आज ये 3 पैक जो है मेरे पास आए हैं। मैंने जो है वो अमेज़न से मंगाया था। ये जो है आपकी जो है जिम मशीन है, इसको मैं डिसमेंटल करूंगा। इसमें दिखाऊंगा कि आपको क्या क्या चीज है। बाकी जब इसको मैं असेंबल करूंगा तो कैसे इसको असेंबल किया जाएगा उसके बारे में वीडियो आपके पास जरूर लेके आएंगे। तो दोस्तों अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा हमारे चैनल को। इस जगह से लेटेस्ट वीडियो हम टेक्निकल या किसी भी चीज में हम लेके आते रहते हैं आपके पास। चलिए अब हम टाइम नहीं बर्बाद करते हैं, इसको अनबॉक्सिंग करते हुए आपको दिखाते हैं अनबॉक्सिंग में इसमें हमें क्या क्या मिला हुआ है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं हम उसको अनबॉक्सिंग करना। देखिए दोस्तों, जैसे इसको हमने अनबॉक्सिंग किया, यहाँ पे जो है आपको कुछ बैग मिल जाते हैं, जिम बैग। तो ये देखिए यहाँ पे जो है कुछ जिम बैग मिल जाते हैं इस तरीके से। यहाँ पे जो है अपना आप जिम का सामान रख सकते हो, पानी वगैरह, जो भी कपड़े वगैरह, ड्रेस वगैरह ऐसे इसमें कैरी कर सकते हो। आप ये देख सकते हो, ये जो है ना लाइफ लाइन का है, वे टू फिटनेस। चलिए प्रोसीड, इनके बैग है, काफी अच्छी क्वालिटी की बैग दी गई है। ठीक है, एक तो आपको ये बैग मिल जाता है जिम के लिए। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे जो है ना एक बेल्ट मिल जाता है। अब ये सब सामान ना इसमें रखने का काम हो जाता है, इस बैग में हम इसको रख सकते हैं। तो दूसरा तो यहाँ पे मिल जाता है ना आपको, एक यहाँ पे आपको स्कीम मिल जाता है। सकता नहीं, स्कीम मिल जाता है आपको। तो इससे आप मॉर्निंग पूल कर सकते हो, जब जिम शुरू करोगे उससे पहले आप इससे एक्सरसाइज कर सकते हो। ठीक है, आपको ये स्कीम भी मिल जाता है। अभी देख सकते हो यहाँ पे जो है ना आपको रोलर मिल रहे हैं। देखिए रोलर है, ये रोलर है। ये कहाँ का यूज होगा ये मैं आपको इंस्टॉलेशन में बता दूंगा, कि इसको जब इंस्टॉलेशन करूंगा तो उसमें बता दूंगा। और ये इसके जो है ना मैनुअल्स है, इंस्ट्रक्शन है, इसमें किस तरीके से इंस्टॉल किया जाएगा ये इसमें पूरे तरीके से मैनुअल पे दी गई है। आप देख सकते हो ना, इस मैनुअल पे पूरी तरीके से ड्राइंग दी गई है, आपको कैसे कैसे इंस्टॉल करना है इसको। तो जब मैं इसको इंस्टॉल करूंगा उसके बारे में मैं आपको बता दूंगा। और वार्म अप एक्सरसाइज के बारे में भी दिया हुआ है, कैसे आपको जिम शुरू करने से पहले क्या क्या वार्म अप एक्सरसाइज करनी चाहिए, इसके बारे में भी यहाँ पे आपको चित्र बना के दिखाया गया है। और ये वेल कुशनिंग सीट भी दी गई है, ये जो बैठने का है, और ये जो है आपका बैक का रेस्ट के लिए है। और बाकी जो है ना इसको मैं आपको पास से भी दिखा दूंगा बाद में कि इसमें क्या क्या सामान है। और ये जो है ना ये सारा पूरा एसएस का बना हुआ है, स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है। और ये यहाँ पे कार्टून दिया हुआ है, इसमें देख लेते चलिए क्या होगा, क्या हो सकता है इसमें। हो सकता है दोस्तों पहली बार मैं भी ये मंगाया हूँ आप लोगों के लिए स्पेशल, कि आप लोगों के लिए वीडियो लेके आ पाऊँ मैं, और आप लोग भी अगर जिम जाना चाहो तो घर पे भी आप अपना जिम शुरू कर सकते हो करना। और यहाँ पे देख सकते हो ना, यहाँ पे जो है ना रोलर दिए हुए हैं, प्लास्टिक ही है बट ठीक है, बेरिंग के साथ है इसमें। ठीक है, ये सारे रोलर हैं, इस रोलर के थ्रू फिट होंगे उस पर। ठीक है, और कुछ सामान भी दी गई है यहाँ पे। अभी जब मैं इसको फिट करूंगा तब देखूंगा कि इसको कहाँ कहाँ लगाना है। इस तरीके से इसमें काफी सारे पार्ट्स हैं, कैसे कैसे इसको असेंबल किया जाएगा। ठीक है, तो आप लोग अगर मंगाओगे तो मेरे वीडियो से आपको आसानी होगा कि इसको कौन से पार्ट कहाँ लगाने, किस तरीके से इंस्टॉल किया जाएगा। ठीक है, बाकी ये 2 पैकेट है। हो सकता है कि इसमें काफी वजन है, हो सकता है इसमें वेट हो। इसमें देखते हैं क्या है। ओह, इसमें देख सकते हैं ना आप, ये जो है वेट है इसकी, ये जो है ना प्लास्टिक की है, अंदर पता नहीं क्या होगा, लेकिन एक लमसम 5 किलो या 10 किलो का होगा ये। और ये मुझे लग रहा है ना दोनों वेट ही होंगे, ये भी वेट ही होंगे शायद। इसमें तो आपको दिखाई दिया कि इसमें जो था वो वेट था। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो जैसे मैंने आपको दूर से दिखाया था, ये जो है आपको यूजर मैनुअल गाइड मिल जाता है यहाँ पे, जो आप इसके मदद से आप इसको इंस्टॉलेशन कर सकते हो। और यहाँ पे वार्म अप एक्सरसाइज भी दिया हुआ है, और यहाँ पे आप चित्र देख सकते हो। तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन का प्रोसीजर पूरा बताया गया है कि कैसे कैसे क्या क्या इंस्टॉल करना होगा। ठीक है, ये तो स्टेप बाय स्टेप जब मैं इंस्टॉलेशन करूंगा, पहले इस मैनुअल को मैं पूरा पढ़ लूंगा, उसके बाद इसको इंस्टॉलेशन करूंगा और इंस्टॉलेशन का भी वीडियो बना दूंगा। तो आपको उससे काफी आसानी होगी कि इस वेगिंग मशीन को किस तरीके से इंस्टॉल किया जाएगा। ऐसे कंपनी वाले ने वीडियो प्रोवाइड नहीं किया था,
तो ये जो है मैं आपके लिए जरूर बना के लाऊंगा। तो यहाँ पे देख सकते हो वायर रोप भी दी गई है। इस वायर रोप को कैसे कैसे फिट करना होगा उसके बारे में मैं बताऊंगा। ये जो बॉल्स है ना ये इसके इसमें लगेंगे वेट में। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो चेन है यहाँ पे इसमें ये जो है बॉल फिट हो जाएंगे। तो अभी तो फिलहाल एक ही वायर रोप दिख रहा है और साथ में जो इसके स्ट्रक्चर्स हैं ये सारे पीस दिए गए हैं। और ये जो है 2 रोलर हैं, ये 2 रोलर कहाँ लगेंगे मैं आपको इंस्टॉलेशन में जरूर बताऊंगा। ये दोनों रोलर जो है फ्रंट साइड में लगेंगे विद द रेस्ट ऑफ दिस 2 पोर्शंस। और इसमें जो जैसे मैंने आपको दिखाया था दूर से, यहाँ पे जो है आपको रोलर मिल जाते हैं जिसमें जो है ये चेन ब्लॉक जो है इसी रोलर पे वर्क करेगा जब आप वेट को ऊपर नीचे करोगे तो। ठीक है, तो ये सारे मटेरियल्स हैं, इसको कैसे कैसे इंस्टॉलेशन करना होगा ये जरूर मैं आपको बताऊंगा जब मैं इसको इंस्टॉलेशन करूंगा। बहुत जल्दी मैं आपको इंस्टॉलेशन का पार्ट भी लेके आऊंगा इसका, क्योंकि आज तो टाइम ज्यादा हो गया है, अभी करीब करीब 8 बज चुके हैं। तो आज नहीं इंस्टॉलेशन करूंगा, मैं इसको कल से इंस्टॉलेशन करना शुरू करूंगा और आपको मैं बताऊंगा कि इसको इंस्टॉलेशन किस तरीके से किया जाएगा। अगर आप भी इसको मंगाते हो तो घर पे आप मंगा सकते हो। 60 किलो का वेट तक इसको आप कर सकते हो। इसमें कुल मिला के 12 एक्सरसाइज आप कर सकते हो। उसके अलावा कोई और भी एक्सरसाइज होंगे तो वो मैं आपको बताऊंगा वीडियो पे जरूर कि इसमें 12 एक्सरसाइज के अलावा और प्लस कौन से एक्सरसाइज कर सकते हो। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। अगर आपको हमारे वीडियो दोस्तों अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और इसकी जो अनबॉक्सिंग है आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर लिख के दीजिएगा। और इसके वीडियोस जो है मैं जल्दी बना के लाऊंगा, इंस्टॉलेशन किस तरीके से इसको घर पे किया जाएगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।